हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल वेद मॉम्स किचन में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक नई तरह की चाय। तो चलते हैं किचन में और देख लेते हैं आज हम कैसे बनाने वाले हैं चाय। तो ये देखिए गाइस, मैंने चाय बनाने के लिए 1 इंच टुकड़ा ले लिया है अदरक का। 3 से 4 मैंने ले लिए इलायची। 8 से 10 दाने ले लिए मैंने काली मिर्च के। 1 चम्मच ले लिया है बॉर्नवीटा पाउडर। 1 चम्मच ले लूँगी चीनी। अब हम रख देंगे चूल्हे पे भगोनी में डालें पानी। तो पानी मैंने ले लिया है 1 छोटा गिलास। आज हम बनाने वाले हैं थोड़े से पानी से पूरे परिवार के लिए चाय। तो ये देखिए, पानी को हम खौलने देते हैं। तो ये देखिए, हमारा पानी खौल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच भर के चाय की पत्ती। वो हमने रखी है। आज एक नया तरीका बताने वाली हूँ गाइस, आप लोग एंड तक वीडियो ज़रूर देखिए। अगर मेरी तरह ऐसी चाय पी ली ना गाइस, तो आपकी सर्दी खांसी जुकाम तो ऐसे ही दूर हो जाएगा। और ये मैंने 4 दिए रखे हैं, चारों दियों में रख दिया। 1 दिए में रखी है चीनी, दूसरे में रख दी है पत्ती, और तीसरे में काली मिर्च का पाउडर, इलायची पाउडर, और चौथे में बॉर्नवीटा। तो ये देखिए, अब मैं इसमें डाल दूँगी अदरक इसके। तो बस मैंने थोड़ा सा अदरक घिस देंगे हम इसमें, जो कि मैंने लिया था 1 इंच टुकड़ा। तो ये देखिए, मैंने घिस दिया है। अब हम इसको खौलने देंगे अच्छे से। तो गाइस, आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो एक प्यारा सा कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो ये देखिए, हमारी चाय पत्ती और दिए वाली चाय बहुत अच्छे से खौल रही है। अब हम इसमें डाल देंगे, इसी स्टेज पे डालेंगे हम दूध। तो ये देखिए गाइस, मैंने 1 गिलास छोटा वाला जो होता है ना, वही भर के मैंने दूध ले लिया है। मैंने इसमें पूरा दूध डाल दिया है। अब हम इसको खौलने देंगे। तो जब तक पकाना है गाइस, तब तक इसमें अच्छे से खौलना आ जाए। तो ये देखिए गाइस, तो अच्छे से इसको खौलने देते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारी चाय खौलने लग गई है साइड से। पूरी तरह अभी तक नहीं पकी है हमारी चाय, तो हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। तो आज ये जो चाय है ना गाइस, इस तरह आप बना के देखिए एक बार। तो जो आपके घर में चाय बनती है वो वाली तो आप भूल ही जाएंगे, और ये चाय बिना बनाए रह नहीं पाएंगे। तो ये देखिए, चाय हमारी खौल रही है। इसको हम खौलने देते हैं अच्छे से। तो ये देखिए, चाय हमारी अच्छे से खौल रही है। तो ये देखिए, इसमें गाइस दिए वाली चाय इसलिए बोला गया है क्योंकि जो मिट्टी का जो स्वाद होता है ना, जो अपने बाहर कहीं ठेली या फिर कहीं भी पीते हैं ना बाहर, तो वो वाला टेस्ट है ना, घर पे नहीं आता है। तो आज हम लेके आए वही रेसिपी। तो आप लोग ज़रूर ये दिए वाली चाय बना के देखिए घर पे। तो ये देखिए, खौल रही है हमारी चाय। कलर देखिए कितना अच्छा आ गया है हमारी चाय में। सो फ्रेंड, आप लोग प्लीज़ अपने घर एक बार ज़रूर बनाइए ये चाय। ये चाय जितनी दिखने में सुंदर है, उतनी ही पीने में भी बहुत अच्छी लगेगी। तो ये देखिए, चाय हमारी अच्छे से खौल रही है। तो हम थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं चमचे से। तो ये देखिए गाइस, मैंने चमचे से अच्छे से थोड़ी चेक कर ली है चाय। वाओ, क्या टेक्सचर है। हमको चाय में यही टेक्सचर चाहिए जो हम बाहर पीते हैं, किसी पे या फिर कोई ठेली पे। तो ये देखिए, चाय का जो कलर है कितना अच्छा आ रहा है बनके। तो हमको सेम यही कलर चाहिए चाय में। और आप लोगों को हमारी चाय आज की अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर दीजिए गाइस, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देखिए, हमारी चाय तैयार हो गई है।
तो आप देख पा रहे हैं ना गाइस। तो ये देखिए अच्छे से हमारी चाय में जो मैंने दिए रखे थे ना गाइस, वो दिए अब हमको दिखने लग गए हैं। जब दिए दिखने लग जाए चाय में तो आप समझ जाइए चाय हमारी पक के रेडी है। तो ये देखिए चाय हमारी रेडी हो गई है। अब हम इसको कप में डाल लेते हैं चाय को। तो ये देखिए हमारी दिए वाली चाय बनके तैयार है। आप सबको कैसी लगी आज की हमारी चाय? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए।